अपनी जिम्मेदारी के साथ, अदरवाइज कोई खाना नहीं दो, कोई वो नहीं दो, क्योंकि यार लोग बड़े परेशान है इस चीज से। अब एक लड़की को काटा है, पेरेंट्स गांव में हो गए, सेफ सीजन का टाइम है, सेफ सीजन का टाइम है, कैसे कैसे वो कर रहे हैं, बारिश का मौसम है, ये रोडें गिर रही है, तो किस तरह से पेरेंट्स अब उस लड़की को पूछताछ करने के लिए यहाँ आएंगे कि हमारी बच्ची कैसी है, क्या कर रही है। बड़े उससे रखा होता है तो कुत्ते को कृपया करके जो खाना खिलाए वो बांधे भी अपने घर में, अदरवाइज खुला मत छोड़े। है उनका काम है तो बांधे भी, और को खाने के लिए नहीं कुत्ते। धन्यवाद। स्कूल जाना मुश्किल है,